नमस्ते गुजरात मैं हूँ फ्लाइट लेफ्टिनेंट कमल संधू सूर्य किरण टीम की कमेंटेटर और आज हमें बहुत गर्व है ये बताते हुए कि रणोत्सव 2025 के अवसर पर सूर्य किरण टीम ने कच्छ के आसमान में चार चांद लगा दिए आज यानी कि 31 जनवरी को यहाँ के सभी लोगों ने देखा आसमान में कैसे नौ फाइटर जेट्स पांच मीटर से भी कम की दूरी पर उड़ान भर रहे थे और इन विमानों ने आज बहुत ही हैरत अंगेज कर्तव्य सभी लोगों को दिखाए हैं उनमें से कुछ कर्तव्य थे बैरल रोल क्लोवर मेनूवर जो सबका फेवरेट मेनूवर है जिसमें सबसे बढ़िया हमें रिस्पॉन्स मिलता है डीएनए एन मेनूवर जिसमें विमान डीएनए की आकृति बना रहे थे और हमने देखा आसमान में आज जो विमान है वो दिल का आकार बनाकर आप सबको अपना प्यार दिखा रहे थे तो हमें उम्मीद है कि कल भी गुजरात के लोग अपना प्यार और जोश हमें इसी प्रकार दिखाएंगे क्योंकि कल एक बहुत ही खास दिन है फर्स्ट फेब्रवरी 2025 को रन ऑफ कच के ऊपर तीन बजे से आप देखेंगे कि सूर्यकिरण एरोबैटिक टीम आसमान में तिरंगे को लहराएगी चौदह साल के बाद हो रहा अवसर है और ये बहुत ही ऐतिहासिक दिन होने वाला है हमें आशा है कि आप सब इसी तरह हमारे साथ कल भी जुड़ेंगे और इस दिन को बहुत ही खास बनाएंगे हमें बहुत खुशी है कि हम रणोत्सव का भाग बन सके थैंक यू गुजरात फॉर बीइंग हियर एंड मेकिंग दिस मेमोरेबल वन सूर्य किरण टीम का हर एक मेंबर छ महीने की कड़ी मेहनत करते हैं छ महीने के लिए ये टीम आ, साथ में विमानों को उड़ाने की ट्रेनिंग करते हैं जो हमारी मेंटेनेंस टीम है वो भी विमानों की जो मेंटेनेंस है उन्हें हमेशा तैयार रखती है उड़ान भरने के लिए और अन्य मेंबर भी छः महीने के कठिन परिश्रम के बाद अब तैयार हो गए हैं सूर्यकिरण के एयर शोज़ पूरे भारतवर्ष में दिखाने के लिए तो इसकी ट्रेनिंग बहुत लंबी है और बहुत ही जो है इम्पोर्टेंट है और इस ट्रेनिंग के बाद आप देख रहे चुके हैं कि कैसे हम तैयार हैं और सभी को बहुत पसंद आया आज का शो और हमें भी बहुत अच्छा लगा कि आप सब हमारा जोश बढ़ाने के लिए मौजूद थे। आने अदानी आने मजा आईयान उठता तरफ आयोजित करेलु

મને સૌથી પહેલા એ લોકોનું કોર્ડિનેશન બહુ વધારે ગમ્યું એ લોકોની આટલા સાલોની મહેનત હતી એ પણ જોવા મળી હતી આ સૂર્યકિરણ જે એરફોર્સ વાળા છે એના બહુ મહેનત જોઈતી આ બધું મેં જોયું હતું પોલાઇટ હતા અને બધું અમને સમજાયું અમને એન્કરેજ કર્યું કે તમે પણ મોટા થઈને એરફોર્સ જોઈન કરજો ઈ લોકોના સ્ટન્ટ્સ જોયા અને પછી એ લોકોનું જે બહુ સ્પેન થ્રી સિક્સટી ડિગ્રી વાળું સ્પેન હતું ઈ પણ બહુ વધારે સારું અને મહેનતપૂર્ણ વાળું રાખ્યું હતું